might have heard about me. Meri fourth rank aayi hai is baar. And I'm a medical science graduate. I'm an MBBS. And I was doing MD, which I left. So I don't have that degree. And this is my first attempt. And my optional was also medical science. Anybody from medical science optional? Very rare, but good. Okay, so I've been called ki main aapko apna strategy batao. I used to sit here till December, as you all know. I am a student of the mains test series, not the classroom or PT, but a student of the test series. Or I have given, I think, 10 or so tests, jo pre ke baad hote hain, all of them, by coming to this very center, sitting where you're sitting. So, main batati hu, I just want a few things, you know, to be made clear. First of all, as you all know, it is 50% luck and 50% hard work. So I believe I have been extremely lucky. So please, jo bhi sune, ye mat sochna ki if you do this, you will get through, because there is a big aspect of luck in it. And number two is, please have a little faith in what I am saying. Kuch cheeze aapko kafi unbelievable lagengi, but I can promise you that I am being very honest. Okay, maybe I have been lucky, but try to believe what I am saying. Theek hai? So let's begin. When is the prelims? Prelims is on 7th. So we'll begin with prelims ka chota sa. First of all, a few general things about prelims. Sabse pehle toh, do not spend more than 2 months exclusively on prelims. Theek hai? This is one mistake that I've seen a lot of people make. Ki wo sirf prelims ki tayari karte rehte hain August tak. And then they think ki jab result aayega, then we'll prepare for mains. Do not do that. Theek hai? If you are a sincere student, if you are working hard, I can assure you, you'll get through prelims. And I can say this because I was doing MD, you know, in pediatrics till November 2014. I resigned from it in December. Uske baad I came back, I started preparing for mains first. Someone told me ki pehle mains ki tayari karo. And starting from May of 2015, I started preparing for prelims. And I got through prelims. Theek hai? And so this is what I want to say, ki aap prelims ki zyada tension mat le. If you are sincere, you will get through, because it is a qualifying exam. Keep this in your mind. You know, you will get nothing by getting 200 out of 200 in prelims. Theek hai? Now that CSAT is made qualifying, uske liye zyada kuch baat karne ki zarurat hi nahi hai. It's just maths plus minus English thoda sa. It's 10th level ka cheez hai. So do not worry about it. Do not go for special 10 minutes, 30 minutes wali classes. It's very simple, and anybody with a little bit of aptitude can get through paper 2 of prelims. Paper 1, which is GS, uske bare mein, in short, what I can tell you is that aap jo bhi padh rahe ho, whatever you are reading, notes ho, books ho, spectrum ho, current affair ho, anything that you are reading, should be supplemented with doing test papers. That is the most important advice that anybody can give you about prelims. Maine June, July tak bhi kafi sara mains ka padha tha, because I had my brother guiding me, and usne mujhe bola tha ki 23rd August ko prelims hai, to tum kya karo, 1st August ko jao, kisi bhi do reputed coaching centers ke sare papers le aao. So get some 40-50 papers and finish them in 20 days. And that is the preparation that is required for cracking prelims. And this is something very true. Isliye main keh rahi thi, have a little trust in me. Aap kitna bhi padh le, you can learn whole of spectrum, you can learn all of economics, pura current affair. It will not be more helpful than solving about 20 test papers. Theek hai? Because there is no syllabus of prelims, unlike mains. Prelims will catch everything which is under the sun. So iske liye, it is very essential that you have joined this. This is a very reputed place, of course. So aap yahan ke coaching ke papers le le, kahin aur ke le le, you have any other guidance, somebody giving you papers, do it. Online mil rahe ho, do that. The most important advice regarding prelims. Number two that I can tell you, sources to sabko pata hote hain prelims ke. What is essential is ki aap ek bar controlled environment mein test de dein, taki you know ki aap kitni negative marking kar dete hain. That is very important. Theek hai? Because I attempted some 80 questions, and when I was attempting, I think I felt ki mere sare sahi hain. I found the paper very easy last year ka jo hamara aaya tha, and when I came back, I realized ki mere 20-25 to galat the. So this should not happen with you. So try to reduce your negative marking, kyunki maine koi bhi controlled setting mein test nahi diya tha. I did it all in my room,
कि कर रहे हैं, फिर आंसर देख रहे हैं, फिर उसको बुक की तरह पढ़ ले रहे हैं पेपर को, यू नो दैट वे. सो दिस इज वन थिंग दैट यू शुड लर्न फ्रॉम मी. यू शुड गिव वन और टू टेस्ट इन कंट्रोल सेटिंग, या तो आप अच्छे से अपने को असेस कर लें उसी तरह घर पर बैठ के भी. सो दैट इज़ वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग रिगार्डिंग प्रिलिम्स. प्रिलिम्स इज क्वालिफाइंग, ठीक है. सो डोंट गेट टू स्ट्रेस्ड अबाउट इट. आपके चाहे 100 आ रहे हो चाहे 200 आ रहे हो, इट डजेंट रियली मैटर, राइट. योर एम इज टू गेट थ्रू द मेन्स एग्जामिनेशन. दैट इज वॉट विल गेट यू इन द फाइनल लिस्ट. दैट इज वॉट विल मेक यू अ टॉपर. सो आई विल टॉक मोर अबाउट दैट, ठीक है. प्रिलिम्स इज कूल, ओके. एनी कंटेंट रिलेटेड अगर क्वेरीज हैं तो वो तो यू हैव टीचर्स, यू हैव गाइडेंस, एम्पल गाइडेंस इन राजेंद्र नगर, मोर देन रिक्वायर्ड. सो आई कैन ओनली से कि आप पेपर्स करें, इट विल सेल यू थ्रू, ठीक है. देन वी कम टू मेन्स. मेन्स के लिए वॉट हैपन्स इज वेन यू आर डन विथ प्रिलिम्स यू आर लेफ्ट विथ 3 ऑड मंथ्स, एंड दैट इज द टफेस्ट पार्ट ऑफ द एंटायर ईयर. दैट इज द पार्ट जहाँ पे एवरी डे योर स्ट्रेंथ विल बी टेस्टेड एज मच एज योर नॉलेज, बिकॉज एवरी डे यू विल फील दैट यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग. आपका ऑप्शनल छूट जाएगा इफ़ यू आर डूइंग पेपर 1, पेपर 2 छूट जाएगा इफ़ यू आर डूइंग पेपर 4, ऐसे छूट जाएगा इफ़ यू आर थिंकिंग ऑफ इम्प्रूविंग ऑप्शनल्स. सो दैट इज वन प्लेस जहाँ पे वेरी स्पेसिफिकली आई विल से वर्क ऑन योर माइंड. डू नॉट गेट बॉग डाउन. आप ऐसा मत सोचिए कि आपको हर दिन सब कुछ पढ़ना है. यू कम टू गिव अ टेस्ट, यू गेट मे बी 60 मार्क्स इन इट. डू नॉट गेट बॉग डाउन बाई दैट, ओके. इट इज़ अ लॉन्ग प्रोसेस. चाहे कोई आपको कुछ भी कह दे, योर रैंक एंड मेरिट विल बी डिसाइडेड ऑन 3rd of December. वही डेट है ना शायद मेन्स की, बस. तो उसके पहले कोई टॉप कर रहा है, कोई लास्ट आ रहा है, इट डज नॉट मैटर. होल्ड योर पेशेंस, होल्ड योर स्ट्रेंथ फॉर 3rd of December. दैट इज़ द डे यू आर गोइंग टू बी टेस्टेड. मेरे साथ ऐसा बहुत हुआ था. आई वॉज वेरी सिक्लूडेड. मैं टेस्ट देने आती थी, समबडी यूज़ टू से ये हो गया, ये बिल आया, ये एक्ट आया, यूज़ टू गो बैक एंड क्राई फॉर एन आवर. फिर मेरा एक दिन खराब होता था उसमें. डू नॉट डू दैट. एंड तक यू विल डू वेल, ओके. हैव दिस कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ. एंड दिस इज वॉट आई हैव बीन राइटिंग एंड सेइंग टू मेनी पीपल कि मोर देन नॉलेज दिस इज अ टेस्ट ऑफ योर स्ट्रेंथ, ऑफ योर पेशेंस, ऑफ योर पर्सनैलिटी, ठीक है. मेन्स के जो नंबर होते हैं, मेन्स का जो मार्किंग पैटर्न है, दैट इज समथिंग सो ओपेक कि मैं भी नहीं बता सकती कि मुझे क्यों मिल गए, है ना. वाई आई गॉट सिलेक्टेड, बिकॉज आई डोंट नो वॉट वर्क वॉट डिड नॉट. अभी नंबर्स आ गए हैं, इवन देन आई कैनॉट टेल यू. आई विल टेल यू वन वेरी पर्सनल थिंग. पेपर 2 देने के बाद व्हेन आई केम बैक, आई वॉज क्राइंग. आई वॉज एक्चुअली क्राइंग इन माई होटल रूम जब मैं वापस आई थी कि ये तो मतलब बर्बाद हो गया. एंड यू नो वॉट हैपन्स, यू स्पेंड ऑल योर टाइम प्रिपेयरिंग पेपर 2 and 3, राइट. 1 तो हार्डली कोई पढ़ता है, 4 तो ऐसे ही बहुत पता नहीं कौन पढ़ता है और कहाँ से क्वेश्चन आते हैं. एंड यू मे बी यू प्रिपेयर योर ऑप्शनल एंड यू प्रिपेयर 2 and 3. मतलब आई यूज टू डू दैट. और जब मेरा 2 वॉज अ पेपर इन विच आई वॉज क्लोज टू टीयर्स वाइल गिविंग द पेपर, एंड आई एक्चुअली क्राइड वाइल कमिंग बैक बिकॉज आई डिड नॉट हैव एन आइडिया अबाउट 5 or 6 क्वेश्चंस. बिल्कुल ही नहीं, कभी देखे ही नहीं वो टाइप के. एंड द रेस्ट ऑफ इट तो वही टाइम मैनेजमेंट से ही थोड़ा स्क्रू अप हो जाता है. सो दैट इज वॉट हैपेंड. एंड आई हैव गॉट 96 मार्क्स इन इट, which is probably a very good score in paper 2 this year. People have not crossed 80, most of them. Some have not crossed 90. So, it is apparently the best. Matlab, paper 1 se zyada number mujhe 2 mein aaye. So, this is what you should learn from my experience. This is the only thing that I am better at than all of you. It is not knowledge, it is just experience. Take this experience from me. Aapko koi lage ki you have done this horrible big mistake, it does not work out that way. ठीक है. मेनी टाइम्स तो वॉट आई शुड हैव डन इज आई शुड हैव कम बैक एंड रेड 3 and 4. मैंने उस दिन इतना टाइम बर्बाद किया क्योंकि आई वॉज क्राइंग बिकॉज ऑफ पेपर 2. सो डोंट डू दैट. नाउ कमिंग टू द स्ट्रैटेजी. मेन्स में देर इज द फर्स्ट पेपर इज एन एसे. यू हैव टू राइट 2 essays, ओके. क्विक पॉइंट्स अबाउट द एसे इज देर इज नो आइडियल एसे. किसी भी टॉपिक का कोई एसे नहीं होता है. जस्ट गो थ्रू द टॉपिक्स जो आए हैं. यू नो यू विल टू फ्रेंड्स कैन इंटरप्रेट दैट सेंटेंस डिफरेंटली. इतना सब्जेक्टिव एसे आता है पेपर में, राइट. आई रोट एन एसे ऑन ड्रीम्स एंड ड्रीम्स दैट डोंट लेट इंडिया स्लीप. दिस वॉज वन एसे. नाउ दिस इज समथिंग सो वाइड इन स्कोप, है ना. कोई भी, इट कैन बी सो डिफरेंट फॉर सो मेनी पीपल. फॉर अ डॉक्टर इट कैन मीन समथिंग डिफरेंट, फॉर एन इंजीनियर इट्स डिफरेंट. आपका कोई और ऑप्शनल है, आप उस साइड से सोच सकते हो. सो फॉर एन एसे वॉट आई डिड वॉज, डू नॉट डू इट. I did not write any single essay.
मेरे पास टाइम ही नहीं मिला मुझे, मैं इतना सारा बाकी सब कुछ पढ़ना था. डू राइट अ कपल ऑफ एसेज, क्योंकि वहाँ पे जाके टाइम मैनेजमेंट बिकम्स एन इशू. तो एक बार ट्राई टू राइट 2 essays in 3 hours, ठीक है. अदर देन दैट नो स्पेशल प्रिपरेशन इज नीडेड. एवरी थिंग दैट यू आर प्रिपेयरिंग फॉर इन GS विल हेल्प यू इन राइटिंग द एसे इफ यू आर थरो विद द न्यूज़पेपर, विद आर्टिकल्स, विद फ्रंटलाइन, विद दिस दैट, वट एवर यू आर रीडिंग, तो वहाँ पे बन जाएंगे वो जितने 1200,000 वर्ड्स मांगते हैं, यू कैन डू इट. वन थिंग दैट आई डिड वॉज कि एक दिन पहले वेन आई वेंट टू दैट होटल, कुछ करने को नहीं था, सो आई गूगल्ड द कोट्स ऑफ सम इम्पॉर्टेंट पीपल. ओके, यू कैन लाइक आई गूगल्ड नेल्सन मंडेला, महात्मा गांधी, मैक्स वेबर, और कौन था, मार्टिन लूथर किंग, लिंकन, कोट्स ऑन डेमोक्रेसी, ऑन नेशनलिज्म, ऑन नेशन बिल्डिंग, ऑन एजुकेशन. तो आई लाइक रीडिंग कोट्स, तो मैंने ऐसे 10-12 कोट्स लिख लिए, वो मैंने 10-12 बार पढ़ लिए कि अच्छा एजुकेशन पे ये बोला है, कोफी अन्नान ने पीस पे ये बोला है, किसी ने कुछ बोला है. होना ही होना है कि जो एसेज आएंगे यू कैन स्टार्ट वन ऑफ देम बाय दिस, क्योंकि डेमोक्रेसी, पीस, नेशन, यूथ, इनके अलावा कहाँ से आएंगे ऐसे, या वुमेन. तो दिस इज कॉल्ड, यू नो, दिस इज समथिंग स्मार्ट दैट आई थिंक आई डिड. तो डू दिस, एक दिन पहले लर्न अ फ्यू कोट्स, स्टार्ट योर एसे विथ अ कोट, एक्सप्लेन द कोट, इट गिव्स अ वेरी नाइस टच टू इट ना, कि आपने इतना पढ़ा है दैट यू नो व्हाट कोफी अन्नान थॉट ऑफ पीस, एंड इट्स जस्ट समथिंग दैट यू रेड यस्टरडे, बट दिस इज हाउ यू शुड प्रिपेयर. और फिर आप एंड भी कर दो एक कोट से, इट विल गिव अ वेरी नाइस यू नो फीलिंग टू द पर्सन हु इज चेकिंग आई सपोज, और अच्छा अच्छा हो जाता है. ऐसे में ज़्यादा टेंशन की ज़रूरत नहीं है, बी वेरी डाइवर्स अबाउट इट, बहुत सारे पॉइंट्स ले लो. ड्रीम है तो बस ये नहीं कि जो तुम्हारी ड्रीम है बस वही लिखाया 10 pages में, टॉक अबाउट इकोनॉमिक ड्रीम क्या हो सकती है, सोशल क्या हो सकता है, ये ड्रीम है तो इसके 10 aspects क्या है, इफेक्ट्स क्या है, पहले क्या होगा, चार्ट दैट थिंग इन योर माइंड फॉर 7 minutes और सो, एंड देन राइट. ठीक है, एनीथिंग यू राइट विल बी ऑफ अ वंडरफुल स्टैंडर्ड, दैट आई कैन एश्योर यू. इसलिए आप ऐसे मत करो, आई हैव नोन पीपल हु हैव रिटन थिंग्स एंड कट एंड देन रिटन अगेन. डू नॉट डू दिस, द पर्सन हु इज चेकिंग मे बी हैज इवन लेस नॉलेज देन यू, यू नो, यू हैव बीन प्रिपेयरिंग. तो डू नॉट डू दिस, थोड़ा अपने में कॉन्फिडेंस रखना है और ये कोट्स वाला थोड़ा करना है, एंड बी ब्रीफ, यूज सिंपल वर्ड्स, बस बी वेरी डाइवर्स अबाउट इट, और ऑप्टिमिस्टिक कंक्लूजन्स. चाहे कोई भी टॉपिक हो, चाहे टॉपिक बहुत ही सैड सा हो, वुमेन की हालत बड़ी ख़राब है, एजुकेशन कहाँ जा रहा है कंट्री का, यू शुड बी ऑप्टिमिस्टिक. ठीक है, सो ब्रिंग अप अ वेरी नाइस ऑप्टिमिस्टिक कंक्लूजन एंड फिनिश ऑन टाइम. ऐसे का इतना ही है. मेंस 4 papers, पेपर वन इज ऑल स्टैटिक, है ना, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, अ लॉट ऑफ क्या क्या, डिजास्टर एंड समथिंग. And society is one thing which is very very dynamic in paper one. So the strategy should be static. आप prepare कर लो prelims के साथ, ठीक है, क्योंकि prelims के लिए तो पढ़ना ही है सारा. तो prepare it in a way कि answer answer भी लिखने आ जाए थोड़ा geography का ना, कोई पूछ दे कि ocean current पे 5 number है तो you can write that, make that, क्योंकि prelims के लिए you are preparing. So very smartly जो parts overlap कर रहे हैं उनको आप अभी prepare कर लें August के पहले, fine. Society and others, a lot of booklets, a lot of this thing, that thing. I would say, kisi ek, if you respect or you have faith in some one coaching, get that material. Aur jo aapka newspaper ki knowledge hai, that will add. Aur koi aise static questions actually never come in UPSC. Ki society kya hoti hai, kitni families hoti hai, generation kya, these things do not come. The only thing that comes is, aaj ki society mein khap panchayats aa gayi hai, what do you think of that, yeah, what will you do for that. So that is something very relevant to you. Ye Hindu padhne se ya newspapers padhne se you will know, you can write a decent answer. So I am just here to, you know, I have heard this quote ki simplicity is the ultimate sophistication. So I am just here to simplify the process. Yahan pe aapko itne log mil jayenge who will complicate the process, who will say ki mains mein ye karna hai, wo karna hai, it's very difficult hai, bada ye hai, wo hai, aisa kuch nahi hai. ठीक है, तो पेपर वन में कंप्लीट द स्टैटिक पोर्शन विद द प्रीलिम्स. जो डायनेमिक है यू विल हैव इट, यू विल नो इट इफ यू आर अ सिंसियर स्टूडेंट. और आंसर राइटिंग तो आई विल टॉक अबाउट बाद में कि वो कितना इंपॉर्टेंस है टू इंक्रीज दैट. कमिंग टू पेपर टू, अ लॉट